वाओ! देखो बच्चे कितने सारे खिलौने हैं हमारे पास। वाओ! ये कितने क्या सभी तो उल्टे रह गए हैं सारे खिलौने। देखो वाओ! कितने सारे खिलौने हैं वाओ! ये रेड कलर का ट्रैक्टर, ये ग्रीन कलर का ट्रैक्टर, रेड कलर का जेसीबी, ग्रीन कलर का ट्रैक्टर और एक बड़ा सा डंपर। वाओ! तो हम सबसे पहले यहाँ पे ये छोटा सा ट्रैक्टर को अभी हम यहाँ से उठाएंगे और यहाँ से अभी इसको चलाएंगे, रखेंगे ऐसे करके चलाएंगे। वाओ! देखो ये ट्रैक्टर चल गया उधर। वाओ! ये फिर से हम इस रेड ट्रैक्टर को उठाएंगे यहाँ से, फिर हम इसको चलाएंगे। वाओ! देखो ये ट्रैक्टर उधर चल गया। अब हम इसको चलाएंगे डंपर को। देखो ये डंपर है, डंपर मेरा चल रहा है। वाह देखो ये डंपर यहीं पे रुक गया। ओ नो, ये डंपर देखो। हाँ अभी हम ये जेसीबी को उठाएंगे बच्चों, ये जेसीबी हम यहाँ से चलाएंगे। वाह देखो ये जेसीबी। ओ ओहो, ये तो चला ही नहीं, गिर गया। फिर ये हमारा ग्रीन कलर का ट्रैक्टर जो है, ये भी हम उठाएंगे फिर चलाएंगे। वाओ! ओ ये एक्सीडेंट कर दिया डंपर।